Hello everyone, welcome back to my channel. This is Millie and those who are new to this channel, I am Millie Tiwari, a fifth year medical student in Odessa National Medical University. So today in this video, I will share my experience and I will tell you the reality of clinical exposure in MBBS Ukraine. And lot of students are asking me this question, जो यहाँ आना चाहते हैं या जो plan कर रहे हैं अभी आने के लिए. मुझे Instagram पे काफ़ी सारे DMs आए जिसमें एक main question ये था about the clinical exposure. So I will tell you everything in detail कि कैसा क्या scene है यहाँ पर in comparison to India. But for now, I'm revising my today's topic for internal medicine. और रिवाइज करना इंपॉर्टेंट है क्योंकि वाइवा होता है और वाइवा में बेइज्जती होती है, तो बेइज्जती नहीं करवानी. तो अब मैं रिवाइज करी हूँ एंड वीडियो पे बने रहो. आई विल शो यू माय इंटरनल मेडिसिन क्लास एज वेल. सो विल मीट यू इन क्लास. सो नाउ आई एम गोइंग टू द बस स्टॉप. और जो यूक्रेन आ रहे हैं, सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है बहुत सारे गर्म कपड़े लाने, बहुत ठंड होती है यहाँ पर. लुक एट मी, फुली कवर्ड, बिल्कुल बीमार नहीं होना है. कंपेयर अ नंबर ऑफ पेशेंट्स, तो नंबर ऑफ पेशेंट्स ऑब्वियसली यहाँ बहुत कम होते हैं. यहाँ पर एक हॉस्पिटल में टोटल नंबर ऑफ पेशेंट्स आपको 250-300 मिलेंगे. और इंडिया में एक वार्ड में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एक वार्ड में इतने सारे पेशेंट्स होते हैं कि इट्स वेरी इजी टू एंड ऑब्वियसली वन मोर बैरियर इज कम्युनिकेशन. इंडिया में इट्स वेरी इजी टू कम्युनिकेट विद द पेशेंट्स, बट लोकल पीपल को इंग्लिश नहीं आती है. और टीचर्स को आती है, बट लोकल में सबको इंग्लिश नहीं आती, तो कम्युनिकेशन प्रॉब्लम होता है. यू कैन नॉट कम्युनिकेट विद द प्रॉब्लम्स ऑफ द पेशेंट, तो फिर आप कैसे उसको ट्रीट करोगे. तो ये थोड़ा एक बैरियर है. सो नाउ आई एम इन द डिपार्टमेंट एंड माई क्लास इज ऑन फिफ्थ फ्लोर एंड आई प्रिफर स्टेयर्स ओवर एलिवेटर जस्ट टू बर्न सम अमाउंट ऑफ कैलोरीज. She checks our temperature every time before the class just to make sure that we are not sick. Давайте, переодевайтесь, согрейтесь. So guys, I really wanna thank Mayo Clinic and Wikipedia for teaching us so much information during the for helping us in revision before the class, and even she also thank. Yes, I thank Mayo Clinic and yes, I thank Mayo Clinic and Wikipedia. Slide shares very much, yeah. First of all, we ask patient about localization of pain. Patient can be massaged here or maybe here. And then I try to make such maneuver and ask patient, is it painful? Yes. Patient says yes. Can I make it stronger? Patient yes. And ask about irradiation of this pain. And usually in palliative practice, patient says about irradiation downstairs, or if stones present, it can be upstairs. It's like lacmus for pH-metry, but some different scales for WBC, RBC, protein, and something like this. We put it in urine, uh-huh. Wait for 1 minute, then wait some time, 30 seconds, and then compare color with this scale for each point, mm-hmm. And understand, is it leukocytes present, is it protein present, what pH, what sugar, and it's very useful for quick diagnosis. Namaste. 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 Doctor is prescribing drug. This is my treatment. This is my name and your treatment is love you. Very nice. Treat with love. What is my name? You also yeah. Wanna prescribe? Yeah. Please go ahead.
Oh, that's a final confirmation. Final confirmation from the chief. From the chief. So guys, as you saw in the video, टीचर्स बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं, नॉलेज बहुत ज़्यादा देते हैं, काफ़ी अच्छे और एक्सपीरियंस टीचर्स हैं. बट क्लिनिकल एक्सपोजर्स इन कंपेरिजन टू इंडिया, फ्रेंकली स्पीकिंग, इट्स ज़ीरो. नॉट ज़ीरो, एक्चुअली में ज़ीरो नहीं होता, बट वो डिसीजेज या वो कंप्लेन्स जो इंडिया में हमें पेशेंट्स में देखने को मिलती है, वो यहाँ नहीं मिलती. आप एग्जाम्पल ले लो ट्यूबरक्लोसिस का, यहाँ ज़ीरो पेशेंट्स हैं. आप एग्जाम्पल लो डेंगू मलेरिया का, यहाँ मॉस्किटोज ही नहीं है, वो पेशेंट्स नहीं आते. और इंडिया में ये पेशेंट्स सीजनली बहुत ज़्यादा आते हैं, तो ऑब्वियसली और ऊपर से नंबर ऑफ पेशेंट्स, यहाँ इंजरीज लोगों को बहुत होती हैं. आप इंजरी वाले पेशेंट बहुत, ट्रॉमा डिपार्टमेंट में जाओगे तो आप यूजली पेशेंट्स देख पाते हो. पर बाकी डिपार्टमेंट्स, फॉर एग्जाम्पल टुडे इट्स इंटरनल मेडिसिन, आई एम इन द हॉस्पिटल एंड आई हैव सीन जीरो पेशेंट, कोई पेशेंट मैंने नहीं देखा. तो बहुत सारे साइकिल्स ऐसे होते हैं जिसमें आप बिल्कुल पेशेंट नहीं देखते, बहुत सारे साइकिल्स में आप देखते हो. और दूसरी बात, यदि आप चाहो तो आप 2 महीने की जब यहाँ छुट्टी मिलती है, दैट इज़ जुलाई एंड अगस्त, यू कैन गो एंड वर्क इन इंडिया वेरी नाइसली. दे विल प्रोवाइड यू अ डॉक्यूमेंट फ्रॉम यूनिवर्सिटी. आप जाओ इंडिया में, अच्छे से वर्क करो, आप 2 महीने प्रैक्टिस करो, यू विल लर्न ईच एंड एवरीथिंग. सो सच बात बताऊं तो इफ यू आर नॉट हैविंग अ नॉलेज, बुकिश नॉलेज, यू कैन नॉट ट्रीट अ पेशेंट प्रैक्टिकली एज वेल. सो ऑब्वियसली बुकिश नॉलेज जरूरी है, बट क्लिनिकल एक्सपोजर इंडिया जाके ही मिलता है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्लिनिकल एक्सपोजर नहीं मिलता. तो अब हमें लगी है थोड़ी सी भूख, तो हम पास में जो कैफे यहाँ आए हैं, आई एम गोना ईट फलाफल दिस थिंग. क्लास मुझे एक छोटा सा काम था, डीन ऑफिस में मुझे एक डॉक्यूमेंट जमा करना था, मैंने वो किया एंड नाउ आई एम गोइंग टू होम. एंड आपकी और भी MBBS से रिलेटेड यदि कोई क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो या मुझे इंस्टाग्राम पे DM कर सकते हो. इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है. और यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर करो यदि इन्फॉर्मेटिव लग रही है आपको और किसी को ये इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है तो आप उसे शेयर करो. अभी के लिए बाय, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.